हेलो दोस्तों मैं एक नवा भिडियो आपको स्वागत कर आशा कर बहुत भल अच्छे मुझे बहुत भल अच्छे। तो आज आम मो सांग आउ दीजन जाऊे तो चाउल भजा फास्ट टाइम आ गोटे सॉरी लास्ट टाइम 2023 मसीह आम गोटे वाटरफॉल को जाऊे। तो आज हूँ 31 डिसेम्बर लास्ट। तो बर्तमान बाहर जाइए देख पारे तो भाई मैंने आमे जाउछे मुझे देखी कि चाउल भजा समस्त में फास्ट टाइम जाऊे। तो देखा के जाऊे केमती जगटा होती आम जाऊँ यूट्यूब देखी केमती लगुच जगटा भल तो लगुच से पहुँचला केमती जगटा देखा। तो चलन से पहुँचला देखा। तो फ्रेंड्स ये गाड़ी में पार्क करदे। तो फ्रेंड्स बर्तमान में चलवा स्टार्ट कले। ये सब फोर व्हीलर गुड़ाक रखी केते 4 किलोमीटर पाखापाखि होना कौन कहते चलिए एत समय चलला बेलू आम सब कौन सब अवस्था होना कौन जहाँ भी हो आसी मैंने तो आम मंजिल पाख को पहुँच तो पड़ो। In 200 meters, your destination will be on the right. तो फ्रेंड्स देख पारे एपटे आगुआटे का व्यू पूरा पहाड़ा देख पारे। आम बर्तमान स्नाक्स टी कि ने सोया स्टिक आउ चॉकलेट फॉकलेट कि बर्तमान जाऊे ऊपर को। Your destination is on the right. 2 किलोमीटर आमको सेपटे सेपटे का लोक आमको 4 किलोमीटर देखिए आगे आसले तो आगे भाई हां तो तुम माने आगे किसी कहू एटा ब्रिज कर दैछन गोटे काठरे
मु आगे आगे मुझे चलती मो पछे पछे मो सांग मैंने थी जगह मैंने पूरा सो कह भाई बहुत खतरनाक जगह है ये पानी देखती मिला। दोस्तों हमें बर्तमान पहुँचे बर्तमान भोलभुलिया वाटरफॉल बुलभुलैया वाटरफॉल जोटा कि चाउल भजा वाटरफॉल कहते तो बर्तमान पहुँचे सांग मैंने देखा वाटरफॉल तो केम लगुच हेलो केमती लगुच कह टे हवाटा कि गरम ये सीझी पूरा जैकेट पिंधि जैकेट खोलीगला मो पूरा भर जाइए तार सूप खोलीगला पूरा गरम होगा पाद फाद चल चलिका तो पूरा बर्तमान पानी फाणी ना जब बर्षा दिन है बढ़िया लगे मोर बहुत कम टिके पानी आस देखते मैंने तो चारिड़े बर्तमान आपको देखा तलटा तो फ्रेंड्स बर्तमान हमें रिटर्न करुचे बहुत लेट होगा बर्तमान 4टा केते बर्तमान गाँ लोक आसले से हुइसल बजाइले 4टा 20 पाखापाखि बर्तमान हो गला तो बर्तमान जितकी लोक अच्छा सब वन्य जंतु प्रति बर्तमान भय अच्छी तो हाथी फाथी के पलि आसती से आम जल्दी रिटर्न कर गाँ लोक भी आसले से पूरा जितकी भी ऊपर अच्छे से बर्तमान तौक पलि जातु बोली से कहवाई आसती तो देखिले तौक पहुँचना घर को जा आज का वीडियो आपको केमती लगा निहंती कमेंट कर जनाते चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर रखते जहाँफल वीडियो अपलोड कर सर्वप्रथम आप देखिए तो आज ये जय हिंद।